क्या आप इस खूबसूरत जलीय जीव के बारे में जानते हैं? अगर जानते हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं जानते हैं तो इसका नाम और इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसका नाम है एक्सोलॉटल। ये अद्भुत जीव प्राकृतिक रूप से सिर्फ मेक्सिको की सोचिमिल्को झील में ही पाए जाते हैं। इन्हें मैक्सिकन वॉकिंग फिश भी कहा जाता है, और इनकी सबसे बड़ी खासियत है इनकी रीजनरेशन एबिलिटी। ये अपने शरीर के अंगों, यहां तक कि अपने दिल और दिमाग को भी दोबारा उगा सकते हैं। गुलाबी और सुनहरे रंगों वाला यह जीव अब विलुप्त होने की कगार पर है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, और ऐसे ही और दिलचस्प जानवरों के बारे में जानने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें।